नमस्कार, आप सभी का हमारे YouTube चैनल संत ऑफ चौहान में स्वागत है। आज हम जो आपको बताने वाले हैं वो बताने वाले हैं स्पेशल कीवर्ड के बारे में। भाई बच्चों, आपकी ASI वाई टाइपिंग जल्द ही आने वाली है। अभी दिमाग से ये निकाल दो कि आपका DBPST नहीं हुआ, परंतु आपको टाइपिंग करने में बहुत समय लग जाएगा। तो आप स्पेशल कीवर्ड के बारे में जान लो। यदि ASI में मैटर भारी आता है, वो मैटर भारी आने के बाद स्पेशल कीवर्ड आ रहे तो बच्चा वहीं उसकी स्पीड स्लो हो जाती। तो आज हम बताने वाले हैं आपको स्पेशल कीवर्ड के बारे में। तो आइए जान लेते हैं। सबसे पहले स्पेशल कीवर्ड। भाई हिंदी में इनस्क्रिप्ट टाइपिंग के समय यदि आद या प्रश्नवाचक चिन्ह और आप बनाते हो डायट तो वो गलत सो होता है कई बार, जिसकी वजह से आपकी टाइपिंग की एक्यूरेसी और स्पीड स्लो हो जाएगी। तो आइए जान लेते हैं, एडिट पर चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले 8 प्लस 0 दबाने पर हमारा ये वाला चिन्ह बनता आता है, और 8 प्लस 0 34 दबाने पर भाई डबल टॉट आता है, और 8 प्लस 0 37 दबाने पर हमारा जो आता है वो प्रश्नवाचक चिन्ह आता है। कई बार तो जनसंख्या वाला मैटर आ गया ASI टाइपिंग में, तो उसमें परसेंटेज में भी आती है चीज़ें हिंदी के टाइपिंग के समय, तो वो तो आप बना नहीं पाओगे। तो उसके लिए स्पेशल कीवर्ड है हिंदी में, वो जान लो आप, और आपकी स्पीड एक्यूरेसी में बहुत बेनिफिट मिलेगा। अच्छा, मैं वही चिन्ह लेकर आया हूँ जो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। 8 प्लस 29 से सिंडट वर्ड, भाई 8 34 और 8 39 भैया याद कर लो, बहुत ज़्यादा यूज में आते हैं ये। 8 0 34 8 0 39 बहुत महत्वपूर्ण है, और 8 0 40 इतना महत्वपूर्ण नहीं है, फिर भी परीक्षा की दृष्टि से है, टाइपिंग की दृष्टि से आप याद कर लो। 8 प्लस 0 41 और 8 प्लस 58 आ जाता है, मैटर में आ जाता है कई बार। 8 प्लस 0 58 से कॉलन बनते हैं, और 8 प्लस 0 59 से सेमी कॉलन बनते हैं। 8 प्लस 0 60 से लेस देन, 8 प्लस 0 62 से ग्रेटर देन, और 8 प्लस 61 से इक्वल का चिन्ह आता है। भाई ये शब्द हिंदी में ही यूज होंगे, इंग्लिश में जैसे के वैसे ही बनंगे जैसे कीवर्ड में है। 8 प्लस 63 से प्रश्नवाचक चिन्ह, भाई प्रश्नवाचक चिन्ह का यूज बहुत होता है। अगर मैटर भारी आ गया, भारी आने पर बच्चों को उन्हें टर्म पास करना है तो वे मैटर भारी दे देते हैं कई बार, और मैटर भारी देने पर वे इन चिन्हों का यूज करते हैं। जो बच्चा नहीं जानता है कृपया इन्हें याद कर लो। सेलेक्टेड 1 2 3 4 कम से कम 12 इसमें कीवर्ड लाया हूँ, मोस्ट ये याद कर लो। इसके अलावा अगर आप तो सभी याद करनी है कीवर्ड तो देख लीजिए, मैं आपके लिए सभी कीवर्ड भी ले आया हूँ, परंतु जो इम्पोर्टेंट है, जो इनका मैटर में यूज होता है वो यही है। 8 0 34 8 0 39 इसका यूज तो बहुत ज़्यादा होता है, और 8 0 63 प्रश्नवाचक चिन्ह। तो ये तो आपको याद करना है, क्योंकि हिंदी की टाइपिंग में बच्चा कई बार दे जाता है, स्पीड स्लो हो जाती है। उसका मेन है हिंदी इंस्क्रिप्ट स्पेशल कीवर्ड। भाई स्पेशल कीवर्ड याद करते जाना, एक बार जरूर टाइपिंग में जाने से पहले एक बार जरूर देख लेना स्पेशल कीवर्ड। तो आज हम आपके लिए यही कीवर्ड के बारे में चर्चा कर रहे थे। तो अगली नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलेंगे। धन्यवाद।